सबसे बड़ा सवाल ये आएगा कि कीबोर्ड के क्यों ए बी सी डी ई इस तरीके से क्यों नहीं अरेंज किया गया, क्यों उसमें क्यू डब्ल्यू आई टी एक्स वाई सी यू आई पी इस टाइप से मतलब अलग ही ढंग से बहुत एनोमलस तरीके से वहां पर अरेंज किया गया है चीजों को। तो उन्होंने ये चीज देखा कि बाबा ऐसे कर रहे थे अल्फाबेटिक तो काफी लोग फंस जा रहे थे, तो मतलब उन्होंने क्या दिमाग लगा पीछे किए कि इसको और उन्हें वो चीज मतलब किसी को कोई बटन प्रेस करने में इजी हुआ, तो उन्होंने क्या किया फिर फिट कर दिया द रीअरेंजमेंट कीज इन द अपर रो फॉर्म द ऑर्डर क्यू डब्ल्यू ई आर डी। अब इसे क्यू डब्ल्यू ई आर डी उन्होंने क्या किया सबसे ऊपर में, तो आपको सबसे पहले क्यू डब्ल्यू ई आर टी आ रहा है, इसलिए इस जो हमारी कीबोर्ड है क्यू डब्ल्यू ई आर टी फॉर्मेट में है। एंड द डिजाइन एग्जिस्ट टू दिस डे, ठीक है, उसी वक्त ये डिजाइन तैयार किया गया क्यू डब्ल्यू ई आर